नमस्कार। हर हर महादेव। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं वैद्य जगमोहन शुक्ला। आज हम एक औले के विषय में बता रहे हैं। यह च्यवनप्राश है। च्यवनप्राश की विधि, बनाने की विधि बता रहे हैं और इसको अक्सर शीतकाल में प्रयोग किया जाता है। आप चाहें तो घर पर भी बना सकते हैं और बना करके इसका प्रयोग कर सकते हैं। आज हम बनाने की विधि बता रहे हैं। आप लोग हमारे चैनल को जो न सब्सक्राइब किए हों ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद इस पर निरंतर जब सब्सक्राइब कर लेंगे नोटिफिकेशन जाता रहेगा मेरे हर वीडियो का और सारी जड़ी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद लाइक कमेंट ज़रूर करें और किसी को अच्छा लगे तो उसको शेयर भी करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ ले सकें। आज च्यवनप्राश के विषय में बताने जा रहे हैं। तो च्यवनप्राश आंवले से बनाया जाता है। सर्वप्रथम हम बढ़िया हरा पुष्ट आंवला लेते हैं मात्रा के अनुसार। आज 4 किलो आंवले का हम बता रहे हैं। तो हरा पुष्ट आंवला 4 किलो लेते हैं और उसको बढ़िया से खूब बढ़िया धुल करके और बड़े बर्तन में रख करके आंच पर रखते हैं और उसको पकाते हैं। वह खूब बढ़िया जब पक जाता है, बॉयल हो जाता है, तो उसको उतार करके और बढ़िया से उसकी पिसाई करते हैं। उसका बीज निकाल करके खूब महीन पिसाई करते हैं। पिसाई करने के बाद पुनः हम शुद्ध देसी घी आधा किलो लेते हैं। आधा किलो लेते हैं देसी घी। लेने के बाद एक बड़े पात्र में, कढ़ाई में हम घी को डालते हैं और मंद आंच पर घी को डालने के बाद जो आंवला की पीठी है जिसको हम बॉयल करने के बाद पीस लेते हैं और पीसने के बाद इस पीठी को हम कढ़ाई में डाल करके और भूनते हैं। जब आंवला खूब बढ़िया मंद आंच पर भून करके लाल हो जाता है और कढ़ाई से घी अपने आप छोड़ने लगता है तो यह समझ लीजिए कि आंवला भून लिया गया है। और इसको उतार करके सुरक्षित हम रख लेते हैं। पुनः दूसरी विधि यह है कि हम क्वाथ तैयार करते हैं। क्वाथ तैयार करने की मात्रा यह है कि हम कुछ हरी जड़ी बूटियां हैं जो अपने वहाँ मिल जाती हैं, कुछ जड़ी बूटियां नहीं मिल पाती हैं इधर, तो हम बाहर से दुकान से मंगा लेते हैं। यह जड़ी बूटी है गिलोय, जिसको गुर्च कहते हैं। बेल का गुद्दी, बेल की छाल लेते हैं और बनभाटा भटकुइया यह लेते हैं। बड़ी पीपल और त्रिफला, हरे बहेरा आंवला, यह तीनों का मिश्रण त्रिफला है, इसको हम लेते हैं। और जीवक ऋषभक रिद्धि वृद्धि यह चीज़ हम लेते हैं। गिलोय हम लेते हैं। वासा, जिसका नाम अड़ुस है, यह हम लेते हैं। जिसका नाम अड़ुस है यह हम लेते हैं। और छोटी पीपल में बड़ी पीपल और इसके बाद छोटी इलायची हम लेते हैं। इन सब जड़ी बूटियों का हम क्वाथ बनाते हैं। इसमें कचूर भी डालते हैं, बला भी डालते हैं, जिसको बरियार कहते हैं, बला भी डालते हैं। इन सब जड़ी बूटियों का हम क्वाथ बनाते हैं। क्वाथ में 16 लीटर पानी रहेगा। 16 लीटर पानी की में यह हम डाल देंगे। यह जड़ी बूटी डाल करके और मंद आंच पर पकाते हैं। इसका हम काढ़ा बनाते हैं। धीरे धीरे पानी 4 लीटर जल करके रह जाता है तो इसको छान करके
हम पुनः जो है सुरक्षित रख लेते हैं। पुनः तीसरी बार आग जलाते हैं, कढ़ाई पे हम रखते हैं, कढ़ाई हम रखते हैं और कढ़ाई रखने के बाद क्वाथ को हम कढ़ाई में डालते हैं और डालने के बाद इसमें अपने स्वाद अनुसार, अपने मीठा अनुसार हम चीनी डालते हैं। चीनी को 1 किलो डाल सकते हैं, या अगर शुगर फ्री बनाना है तो चीनी नहीं डालेंगे। चीनी के स्थान पर हल्का फुल्का गुड़ डाल देते हैं, 1 किलो गुड़ डाल लेंगे। और जब खूब बढ़िया चाशनी तैयार हो जाए तो जो हमारी भुनी हुई पीठी है इसको डाल देते हैं। भुनी हुई पीठी को डालने के बाद धीरे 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 मंद आंच पर पकता है। जब यह गाढ़ा होता है तो हम उतारते हैं। जब औले बन करके तैयार हो जाता है, चाटने लायक होता है, तो इसको हम उतार लेते हैं। उतारने के बाद पुनः एक चूर्ण पहले से हम बना के रखते हैं। उस चूर्ण में नाग केसर, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, छोटी पीपल, बंसलोचन, तेजपत्र और 10 ग्राम लौंग, यह सब चीज़ हम ले करके इसका पहले से हम चूर्ण बना करके रखते हैं। इसका नाम प्रक्षेप है, इसको प्रक्षेप कहते हैं। और इसका चूर्ण बना करके हम रखते हैं। जब च्यवनप्राश बन करके तैयार हो जाता है, नीचे उतरता है, तो ऊपर से इस चीज़ को हम कढ़ाई के ऊपर जो है उस च्यवनप्राश में डालते हैं और डाल करके खूब बढ़िया मिश्रण करते हैं। जब मिश्रण हो जाता है तो इसको सुरक्षित अच्छे पात्र में रख करके और इसका हम सेवन करते हैं। सेवन करने के बाद सुबह शाम 1-1 चम्मच या आधा चम्मच सेवन कर सकते हैं। और इसका बहुत अच्छा कार्य है च्यवनप्राश का। इसका सूखी खांसी, गीली खांसी, श्वास, दमा, स्नोफीलिया, स्मरण शक्ति, बाल काला होना, आँख की रोशनी बढ़ना, ये हजारों रोगों की दवाएं हैं। इससे फेफड़ा भी मजबूत होता है। अक्सर शीतकाल में आंवला मिलता है और शीतकाल में ही इस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। सबसे बड़ा तो आंवले का गुण है कि आंवला सूखा हो लीजिए या हरा आंवला हो, किसी प्रकार आंवला या बॉयल करके आंवले का सेवन किया जाए, किसी प्रकार से अगर आंवले का हम सेवन करते हैं तो इसके गुण नष्ट नहीं होते हैं। और यह इसका गुण बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इसका कार्य है। तो च्यवनप्राश को आप लोग निरंतर ले सकते हैं। इसका बहुत अच्छा फायदा है और बहुत अच्छा लाभ है। हर हर महादेव, हर हर महादेव।